हेलो दोस्तों, आज मेरे पास है एक्टिवा 4G का गियर बॉक्स चक्कर सेट और बेरिंग। मैं आपको दिखा रहा हूँ दोस्तों। ये है चक्कर, इसमें टोटल 4 चक्कर है। मैं दिखा देता हूँ 4। एक ये दूसरा है, ये तीसरा है। इसमें प्रॉब्लम है इसका, ये जो आप देख सकते हो ये दाती है, ये पूरा घिस चुका है। इसके हिसाब से बिल पूरा फ्री हो गया था और बहुत आवाज़ आ रहा था। और ये चौथा है, इसके अंदर का दाती पूरा घिस चुका है। ये इसके अंदर सेट होता है, ये जो चक्कर है इसके अंदर सेट होता है। ये पूरा घूम रहा है, घूमना नहीं चाहिए। ये जो मैं घुमा रहा हूँ ये घूमना नहीं चाहिए। इसके हिसाब से बिल फ्री हो गया था और बहुत ज़ोर से आवाज़ आ रहा था। गाड़ी चालू है लेकिन एक्सीलेटर देने के बावजूद गाड़ी आगे नहीं जा रहा था, आवाज़ आ रहा था। इसके लिए गियरबॉक्स चक्कर खोला तो ये घिसा हुआ है। और इसके बाकी जो सब चक्कर थे मैंने जैसे आपको दिखाया, ये दोनों इसके भी दांते घिस चुके हैं। बाकी का ये सब बेरिंग है, ये बेरिंग जाने के कारण ये चक्कर घिसा है। कस्टमर ने ध्यान नहीं दिया, आवाज़ आ रहा था। कस्टमर ने पहले से बोला कि आवाज़ आ रहा था और मैं उस आवाज़ पे ध्यान नहीं दिया, इसके लिए इतना बड़ा नुकसान हुआ। और नया चक्कर भी मैं ला के रखा हूँ, वो चेक करा रहा हूँ। मैंने सब होंडा का ही लाया है, ये देख लीजिए, सब होंडा का ही है। दूसरा, ये तीसरा है और ये चौथा है। मैंने टोटली ओरिजिनल सब लाया, इसमें से निकाल के दिखा दे रहा हूँ। ये नया चक्कर है, ये नया चक्कर है। दूसरा दिखा दे रहा हूँ, ये दूसरा है। इसकी दाती पूरा कंप्लीट है, नया है। पुराने वाले चक्कर का दाती पूरा घिस चुका था। पुराने वाले चक्कर का जो ये दाती है ये पूरी तरह से घिस चुका था। और ये छोटा है, ये नया वाला। पुराने वाले में इसको मैं घुमा रहा था, घूम रहा था। इसमें आप देख सकते हैं कंप्लीट है, ये घूमना नहीं चाहिए। तो मैंने आज गियरबॉक्स चक्कर का आपको नया और जूना का दिखाया। तो दोस्तों, गाड़ी में आवाज़ आता है तो आप ख़ास करके चेक कराएं। और दोस्तों, अगर आपको कुछ पूछना हो या कुछ बोलना हो तो आप कमेंट में लिख सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई दूंगा। उसके ऊपर वीडियो भी बना के दूंगा। थैंक यू दोस्तों। चक्कर तो मैंने नया डाल ही रहा हूँ, उसके साथ साथ मैं बेरिंग भी 6 बेरिंग नया डाल रहा हूँ। ये सब एस्केप और FAG का बेरिंग है और ये ऑयल सील है। तो चक्कर के साथ ये बेरिंग भी डालूँगा क्योंकि जूना बेरिंग सब ख़राब हो चुका है। ये सब जूना बेरिंग है, आप देख सकते हैं, ये सब जूना बेरिंग है। ये जूना बेरिंग सब पूरी तरह से ख़राब हो चुका है, तो बेरिंग भी नया डालेंगे। बेरिंग ऑयल सील सब टाटा और FAG का ही है, FAG और एस्केप का है। ये आपको दिखा दूँ। थैंक यू दोस्तों।